Alhamdulillah rabbil alamin was salatu was salam ala sayyidil anbiya wal mursalin amma ba'd fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim falamma ahassa isa minhumul kufr qala man ansari ila allah qala al hawariyyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'ash shahidin صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 51-53 جس میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے تعلق سے ذکر ہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے معجزات کا ذکر ہوا اوپر. حضرت عیسیٰ نے اپنی قوم کو دعوت دی ایمان کی اور اپنے معجزات بھی پیش کیے کہ میں یہ معجزات لے کر آؤں. سارے معجزات کا ذکر ہو چکا. اور یہ کہ تم یہ گھبراؤ مت کہ میں اگلی کتابوں کو جھٹلاؤں گا. یہودیوں کو بڑا ڈر تھا کہ نئی کتاب آ جائے گی. تو یہ کہ میں نئی کتاب لے کر آیا تو مطلب یہ نہیں کہ پرانی کو جھٹلاؤں گا کہ وہ جھوٹی کتاب تھی. نہیں, بلکہ میں اس کی تصدیق کرنے والا ہوں. اور پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے انہیں دعوت دی کہ تم اللہ سے ڈرو جو میرا بھی رب ہے, تمہارا رب ہے, سارے جہان کا رب وہی ہے. تو تم اللہ تبارک و تعالیٰ اور سے ڈرو, تقویٰ حاصل کرو اور میری اطاعت کرو, میری پیروی کرو. مطلب یہ کہ مجھ پر ایمان لے آؤ. اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی شریعت وہ ختم, اب ایک نئی شریعت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی. یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے دعوت دی, لیکن آپ کی دعوت و تبلیغ کا ان لوگوں پر تھوڑا الٹا اثر ہوا. ہوا یہ کہ جب آپ نے اپنی اطاعت کی دعوت دی تو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو قتل کرنے کا منصوبہ بنانا شروع کیا. ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم راستے سے جا رہے تھے اور لوگوں کو, یعنی شہر شہر جا کر, گاؤں گاؤں جا کر آپ دعوت دیتے, محلے محلے میں جا کر دعوت دیتے اور لوگوں کو دین کی طرف بلاتے. تو لوگ یہودی جو ہیں وہ آپ کو پریشان کرتے, آپ کو حیران پریشان کرتے. ایک جماعت نے, یعنی ایک شہر سے آپ گزرے اور وہاں آپ نے دین کی دعوت دی تو وہاں کے لوگوں نے آپ کو بڑا پریشان کیا. آپ تھک گئے, یہ مانتے نہیں, یہ پریشان بہت کرتے ہیں. تو آپ نے بد دعا, یعنی کہ دعائے ضرر فرمائی, عذاب کی دعا فرمائی, اللہ اب ان سے میں تنگ آ گیا, بڑا پریشان کرتے ہیں, اللہ تو ان کو سور بنا دے. تو فوراً کے فوراً وہ وہاں جتنے موجود تھے وہ سب کے سب سور بن گئے, خنزیر بن گئے. تو یہ, یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کو بنا دیا, آپ اپنی بستی کی طرف روانہ ہو گئے. یہ خبر کچھ لوگوں نے بادشاہ تک پہنچا دی. اس وقت اس زمانے میں جو بادشاہ تھا اس کا نام یہود تھا, تو اس تک یہ خبر پہنچی کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جو ہے کچھ ہمارے لوگوں کو خنزیر بنا دیا. تو اس وقت بادشاہ کو بڑا غضب, یعنی غضبناک ہوا, بڑا جلال آیا, غصہ آیا کہ میرے لوگوں کو سور خنزیر بنا دیا, میں کچھ تو کرتا ہوں لیکن کریں بھی تو کیا کریں. لوگوں نے, یعنی ان کو بتایا کہ دیکھیں ان کی بڑے مستجاب الدعوات ہے, دعا کیے فوراً سور ہو گئے, اگر تمہارے خلاف دعا کر دینا تو تمہارا بھی بیڑا غرق ہو جائے گا. تو کہا یہ تو پریشانی ہے کہ ان کے خلاف کچھ کر نہیں سکتے, کوئی تدبیر ایسی نہیں ہے کہ ہم اختیار کریں اور ان سے چھٹکارا حاصل ہو. بس ایک کام کیا جا سکتا ہے کہ کوئی ان کو قتل کر دے. تو یہودیوں نے کہا ٹھیک ہے یار, اپنے پلان بناتے ہیں قتل کرنے کا. تو یہودیوں نے مل کر پلان بنایا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو قتل کرنے کا. اس کا ذکر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرمائے گا. وَمَكَرُوا مَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ میں آیت نمبر 54 سورہ آل عمران کی آگے آ رہی ہے. تو پھر وہ میں پورا واقعہ انشاءاللہ آگے بیان کرتا ہوں. تو یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فرما احس عیسیٰ منہم الکفر, جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ان سے کفر کا احساس ہو گیا, محسوس ہو گیا کہ یہ کفر ہی کرنے والے, یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. حالانکہ یہ کفر جو ہے وہ کوئی محسوس چیز نہیں ہے, غیر محسوس چیز ہے. ہم جس چیز کو پکڑ سکتے ہیں وہ محسوس ہے, یا چھو سکتے ہیں, چکھ سکتے ہیں, سونگھ سکتے ہیں, یہ ساری محسوس چیزیں ہیں. حواس خمسہ کے ذریعے پانچ حواس ہیں. تو ان سے ہم جس چیز کا علم حاصل کریں, کوئی چیز گرم یا ٹھنڈی ہے وہ چھو کر ہم لمس کر کے, تو یہ قوت لامسہ ہے, یہ ایک حواس ہے, حاسہ ہے. اسی طرح سے کوئی چیز ہم چکھ کر, کھٹی میٹھی تیکھی پھیکی وہ چکھ کر ہم کرتے ہیں تو یہ قوت ذائقہ ہے, اس ایک حاسہ یہ ہے. اسی طرح سے کچھ چیزوں کو ہم سونگھ کر پتہ کرتے ہیں, ہے نا, تو یہ قوت شامہ ہے, سونگھنے کی قوت, یہ بھی ایک حاسہ ہے. اسی طرح سے کچھ چیزوں کو دیکھ کر قوت باصرہ, کچھ چیزوں کو سن کر قوت سامعہ. اس طرح سے ہم یہ پانچ حواس کے ذریعے سے ہم علم حاصل کرتے ہیں.
तो आप नाबीना को देखें अंधा हो तब भी उसे पता चलेगा, ऐसा नहीं कि नाबीना है अंधा है तो उसको पता ना चले कि वो गर्म है कि ठंडा है, उसे पता ना चले कि वो कड़वा है मीठा है तीखा है फीका क्या है वो पता नहीं, वो एक अलग हादसा है, बस एक हादसा नहीं है वो है बसारत का। तो महसूस चीज़ों में ईमान, कुफ्र, गुनाह, नेकी, ये सारी चीज़ें महसूस नहीं हैं। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उनका कुफ्र महसूस कैसे होगा, हाथ से टच करके, पैर से, या यानी छूकर, या सूंघ कर, या देखकर, सुनकर, कैसे? तो कहते हैं कि वैसे तो यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने गैर महसूस चीज़ को महसूस के दर्जे में ला कर रखा, बयान फरमा दिया कि गोया के कुफ्र उनका यूँ महसूस हो रहा था अलामतों से, निशानियों से, है ना। एक आम लैंग्वेज में शायद ये तफसीर हो चुकी है पहले, खैर फिर भी, तो हते यानी कि महसूस चीज़ों को हम यानी गैर महसूस चीज़ें जो हैं वो हम इस्तेमाल कर लेते हैं कि मुझे एहसास हो रहा है कि कुछ होने वाला है। तो हाँ, ये एहसास जो हो रहा है वो एहसास हम कहते हैं दिल की बात को, अंदर जो ख्याल आ रहा है हम उसको भी एहसास कह देते हैं जबकि वो एहसास है नहीं। एहसास तो ये पांच चीज़ों से हासिल हो उसे कहते हैं, लेकिन फिर भी जो दिल में ख्याल आता है हम उसको भी एहसास कह देते हैं। तो उसी का जिक्र अल्लाह ने फरमाया कि अहस, हज़रत ईसा के दिल में आ गया कि ये ईमान लाने वाले नहीं, ये काफिर ही रहने वाले। और ये भी हो सकता है चूँकि अल्लाह तबारक व तआला जो है कादिर है, और अंबिया किराम के लिए ये कोई बईद नहीं कि उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला किसी गैर महसूस चीज़ को महसूस शक्ल व सूरत में पेश फरमा दे, उन्हें दिखा दे और वो देख लें। जैसे कि इमाम आज़म का वाक़या बड़ा मशहूर है कि बंदा वज़ू करता तो उसने जो कुछ गुनाह करके आया था, जो भी गुनाह किया, तो उस गुनाह का वो पानी काले रंग का वो गिर रहा था। हत इमाम आज़म को सिर्फ काला पानी नज़र नहीं आता था बल्कि ये नज़र आता था कि कौन सा गुनाह है, ये भी नज़र आता था, पानी के साथ कौन सा गुनाह गिर रहा है ये भी पता चलता था। तो ये हालांकि गैर गुनाह गैर महसूस चीज़ है, हमें नज़र नहीं आता, हमें नज़र नहीं आता, लोग करके आ जाएं हमें पता ना चले, लेकिन ये कि अल्लाह जिसे निगाहें अता फरमाए वो देख लेता है। हते इमाम आज़म ने फिर दुआ किया, अल्लाह ये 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 देखने की जो कुव्वत और ताकत है वो मुझसे ले ले, ले ले, मुझे नहीं देखना, बंदों के ऐब मुझे नहीं देखने, यानी हमको पता चल जाए। अच्छा, अफवान बड़ा सीधा बनता है, लेकिन हाँ ये गड़बड़ है, ये ख़राबी है, हाँ ये तो ऐसा बनता है और इसमें तो ये है, सबके ऐब खुलने लगे। तो इमाम आज़म परेशान कि सबके ऐब पता चल रहे हैं, बस वो वज़ू करें करने की वज़ू करने की देर, वज़ू करें इमाम आज़म समझ जाए इसने ये गुनाह किए हैं ना। तो दुआ की कि अल्लाह ये कुव्वत मुझसे ले ले, मुझे नहीं देखना किसी के ऐब और गुनाहों को नहीं देखना, ये मैं जो देखता हूँ वो मुझसे वापस ले ले। तो बहरहाल ये यानी कि अल्लाह ताला चाहे तो महसूस है। इसी तरह हम क़यामत में देखेंगे कि हमारे आमाल जो हमने किए, हमने किसी को सलाम किया तो वो वहाँ वज़न किया जाएगा। तो सलाम कैसे वज़न किया, वो तो हवा में उड़ गया था, वो कैसे वज़न किया जाएगा? हालांकि आजकल साइंस ने ये साबित किया और ये मानती है साइंस कि हम जितनी बातें करते हैं, जितना बोलते हैं, जितने मैसेजेस करते हैं और जो कुछ भी है हमारी चीज़ें जो है ना क्लाउड में सेव होती है, वो हाँ यानी कि खला में वो कचरा पेटी डस्टबिन में जमा हो रहा है और इतना कचरा जमा हुआ है कि अगर हमको वाकई में दिख जाए ना तो हम देख कर ही मर जाएँ, इतना कचरा जमा हुआ है। लेकिन बहरहाल बात यह कि हमको नज़र नहीं आता, और जब नज़र हमारी बातें हमें नज़र नहीं आती, सुनाई तो देती है लेकिन नज़र नहीं आती है। इसी तरह से हमारे नेकी, हमारे गुनाह, ये भी हमें नज़र नहीं आते। तो हालांकि क़यामत में जो हमने सलाम किया था, जो हमने किसी बंदे की मदद की थी, तो मदद कहाँ से, मदद को कहाँ से वज़न किया जाए? लेकिन वो भी मदद की यानी कि मदद को भी वज़न किया जाएगा, सलाम को भी वज़न किया जाएगा, दुरूद को भी वज़न किया जाएगा, कुरान की तिलावत को वज़न किया जाएगा, हमारे हर हर आमाल को। हमने नमाज़ पढ़ ली, नमाज़ पढ़ के हम साथ में कुछ घड़ी करके ले जाते हैं तिजोरी में जमा करने के, आज की एक दो तीन चार पाँच के क़यामत में काम आएगी, नहीं, हमने तो नमाज़ पढ़ी वो वहीं पर ख़त्म हो गई, हम चले गए, है ना। तो इस नमाज़ को भी, जितनी हमने नमाज़ पढ़ी वो भी वज़न की जाएगी, सारे आमाल वज़न किए जाएंगे, गुनाह भी नेकियां भी, है ना। हमने गाली दी थी तो गाली तो हवा में उड़ गई थी लेकिन पलड़े में आ जाएगी, हमने किसी की गीबत की थी, चुगली की थी, पलड़े में आ जाएगी, है ना, वो बाकायदा वो वज़न की जाएगी, यानी कि समझो कि वो ठोस फॉर्म में होगी कि उसको हम पकड़ भी सकते हैं, यानी हम अपने सलाम को ऐसे पकड़ के उठा भी सकते हैं, हम अपनी गीबत या गाली को ऐसे पकड़ के उठा भी सकते हैं, ऐसे इस फॉर्म में आएगी, अल्लाह ताला उसे पलड़े में रखेगा और फिर वज़न किया जाएगा। तो अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है। तो बहरहाल हो सकता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उनका कुफ्र दिखा दिया गया हो,
حضرت عیسیٰ نے ان کا کفر باقاعدہ دیکھ ہی لیا ہو، یہ بھی ممکن ہے، ہو سکتا ہے. تو بہرحال آپ نے، یعنی کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ان کا کفر محسوس ہوا، قال، تو آپ نے فرمایا، من انصاری الی اللہ، کون ہے جو اللہ کی راہ میں میری مدد کرے؟ کون ہے جو اللہ کی راہ میں میرا مددگار ہو؟ مطلب یہاں پر یعنی مختلف معنی ہے. یہاں الی اللہ جو ہے وہ الی مع کے معنی میں بھی ہو سکتا ہے، فی کے معنی میں بھی ہو سکتا ہے، الی کے معنی میں بھی ہو سکتا ہے. اور اگر یہ سارے الگ الگ معنی ہیں تو اللہ کی راہ میں، اللہ کی طرف، الی ہے الی اللہ، تو اللہ کی طرف جانے میں، یعنی کہ مجھے پتہ چل گیا کہ یہ جو ہے، یہ کون سا کفر محسوس ہو گیا، کون سا کفر پتہ چل گیا آپ کو؟ ان کا یہ کفر کہ یہ مجھے قتل کرنے والے ہیں، ہے نا. نبی کو قتل کرنا یہ کفر ہے، ہے نا. اور یہ ایک ہی، یعنی کہ بندہ جائے گا تو ایک قتل کرنے کے لیے، لیکن جتنے بھی اس کے مددگار ہیں، جتنوں نے اسے ابھارا ہے، جتنوں نے اسے لالچ دی، انعام کی لالچ دی، وہ سب کے سب کفر میں شامل اور قتل میں شامل شمار کیے جائیں گے. یعنی قتل کسی نے، ایک ہی نے جا کر کیا، لیکن اس کی ہیلپر دو تھے نا ساتھ میں، تو یہ تینوں کو جیل میں ڈالا جائے گا. یہ اور بات ہے کہ پھر وہ قتل کرنے والے کو زیادہ سزا ملے، ہیلپروں کو تھوڑی کم ملے، لیکن تینوں جائیں گے جیل میں، چونکہ تینوں آئے تھے قتل کرنے کے لیے، اگرچہ ایک نے قتل کیا. تو یہی حال یہ کہ اگرچہ ایک قتل کرنے آئے گا، لیکن باقی سب بھی اس میں شریک ہیں، تو سب کا کفر. جب ان کا کفر محسوس، یہ قتل کرنے والا کفر کہ نبی کو قتل کرنا کفر ہے، جب یہ محسوس ہوا، تو پھر آپ نے حواریوں، یعنی کہ آپ نے کہا کہ من انصاری اللہ، کون ہے جو اللہ کی طرف جانے میں، یعنی کہ وہ مجھے قتل کرنے کا ارادہ تو کر رہے ہیں، پلاننگ کر رہے ہیں، مجھے قتل کرنے آئیں گے، لیکن میں چلا جاؤں گا اللہ کی بارگاہ میں، میں اللہ کی بارگاہ میں چلا جاؤں گا. تو اللہ کی بارگاہ میں میں جاؤں تو اس وقت میری کون مدد کرے گا کہ ان کو روک رکھے، ان کو روک رکھے؟ تو یہ کہ اس وقت کون مدد کرے گا، یا یہ کہ اللہ کی راہ میں، یعنی تم میرا ساتھ دو تو یہ اللہ کی راہ میں ہے نا مدد کرنا ہے، تو کون میری اللہ کی راہ میں مدد کرے گا، میرا مددگار بنے گا؟ قال الحواریون، حواریوں نے کہا. اب یہ حواری جو لفظ ہے نا، وہ حواری کیوں ہے، یہ کیا ہے، حواری ہے کیا؟ تو عام طور پر تو یہ مانا جاتا ہے، آپ انجیل اور عیسائیوں کرسچنوں سے بھی پوچھ لے کہ حواری کون، تو کہیں گے کہ حضرت عیسیٰ کے مددگار، وہ حواری. لیکن اوریجنل حواری کا معنی کیا ہے نا، یہ ایک یعنی کہ جاننے والی بات. تو حواری، یا تو ایک قول یہ بیان کیا گیا کہ حوار نام کا ایک شہر تھا، وہاں کے یہ رہنے والے تھے، اس لیے ان کو حواری کہا جاتا ہے. جیسے سورت کا رہنے والا سورتی ہوتا ہے، نوساری کا رہنے والا نوسار وی ہوتا ہے، بامبے کا یعنی کہ بھروچ کا رہنے والا بھروچی ہوگا. تو اس طرح سے یعنی کہ جہاں جہاں کے، مدینہ کا رہنے والا مدنی ہوگا، مکہ کا رہنے والا مکی ہوگا. تو جہاں جیسا، تو حوار کے رہنے والے تھے، اس وجہ سے انہیں حواری کہا گیا، ایک قول یہ ہے. اس کے علاوہ یعنی کہ بعض لوگوں نے کہا کہ حوار جو ہے نا، یہ دوست کے معنی میں آتا ہے، گہرا دوست، گہرے دوست کے معنی میں آتا ہے. تو اس اعتبار سے بھی، چونکہ یہ 12 حواری تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دیا، ان کی دوستی اختیار کی، تو ان کے خدمت گزار بنے، اس وجہ سے انہیں حواری کہا گیا کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی دوستی اختیار کی ہے. اور بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ حوار جو ہے نا، یہ حور سے بنا ہے، حور سے. اور حور کہتے ہیں سفید چیز کو، سفید چیز کو. تو اور حور کہتے ہیں کہ جس کی آنکھوں کی سفیدی زیادہ ہو، کالا پن کم ہو، سفیدی زیادہ ہو، اسے بھی حور کہتے ہیں. تو جنت کی حوروں کو بھی حور اس لیے کہتے ہیں کہ وہ خود روشن سفید ہوں گی، اور ان کی آنکھوں کی جو سفیدی ہے نا، وہ بھی بہت زیادہ ہوگی. تو اس وجہ سے انہیں حور کہا جاتا ہے. تو یہاں یعنی کہ ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ ہے نا دھوبی تھے، پیشے سے دھوبی تھے، تو لوگوں کے کپڑے دھو کر سفید کر دیتے تھے، اس لیے ان کو حواری کہا گیا. یا پھر ہو سکتا ہے کہ ان کے چہرے روشن و منور تھے، حضرت عیسیٰ پر ایمان لائے، تو ان کے چہرے روشن و منور تھے، ان کے پاکیزہ اخلاق، اچھے اخلاق تھے، اس لیے ان کو حواری کہا جانے لگا. یا ہو سکتا ہے کہ یہ جو ہے نا حضرت 12 کے 12 حواری جو ہے نا، وہ بہت یعنی کہ گورے خوبصورت ہوں، اس وجہ سے ان کو حواری کہا جانے لگا. یعنی جیسے حور بہت خوبصورت ہوگی، ویسے یہ بھی بڑے خوبصورت تھے، تو انہیں حواری کہا جانے لگا. لیکن وہ پہلا قول زیادہ مناسب لگتا ہے کہ یہ جو ہے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، ان کی دوستی اور ان کی خدمت اختیار کی، اس لیے انہیں حواری کہا جاتا ہے. تو یہ ٹوٹل 12 افراد تھے، اور ان کا یعنی کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ساتھ دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ آگے ارشاد فرماتا ہے کہ حواریوں نے کہا، نحن انصار اللہ،
हम अल्लाह के मददगार हैं, नहनु अंसारुल्लाह, हम अल्लाह के मददगार हैं। यानी कि अब यहाँ अंसारुल्लाह में बीच में कुछ ना कुछ वर्ड जो है वो छुपा हुआ है, और वो ये कि नहनु अंसारुद्दीनिल्लाह, हम अल्लाह के दीन के मददगार हैं, या नहनु अंसारु नबीगिल्ला, हम अल्लाह के नबी के मददगार हैं। यानी कुछ ना कुछ वर्ड है, हम अल्लाह के मददगार, मतलब ये कि आप नबी की मदद करो, ये अल्लाह की मदद है, है ना। आप नबी की इक्तिदा करो, अल्लाह की इक्तिदा, आप यानी रसूल की पैरवी करेंगे, ये रसूल यानी रसूल की इताअत करेंगे, अल्लाह की इताअत है। अल्लाह ने ख़ुद कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि मन अता अल्लाह मन अता रसूल फ़कत अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। तो रसूल की इताअत, अल्लाह की इताअत, रसूल की मदद करना, अल्लाह की मदद करना। तो इन्होंने कहा नहनु अंसारुल्लाह, हम अल्लाह के मददगार हैं, यानी अल्लाह की राह में हम आपकी मदद करेंगे, अल्लाह के दीन के मददगार हैं, और हम जो है आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। गोया कि ये कहना चाहते हैं कि हम आप पर ईमान लाए हैं, और जब ईमान लाए हैं तो हम अपनी जानें आप पर कुर्बान कर देंगे, हम अपनी जानें आप पर वार देंगे। और यकीनन ईमान का ये आखिरी दर्जा है, कामिल ईमान का आखिरी दर्जा कि बंदा ईमान की मेराज हो, जब बंदा अपने आप को अपने नबी पर कुर्बान कर दे। इससे बड़ी कोई इबादत नहीं है, इससे बढ़कर कोई इबादत नहीं है कि बंदा अपने आप को नबी पर कुर्बान कर दे। तो उन्होंने कहा कि अब जब ईमान लाए हैं तो हमारे ईमान का सबूत आप जो है इस तौर पर देखेंगे कि हम अपनी जानें आपकी मदद में कुर्बान कर देंगे। फिर आगे कहते हैं आमन्ना बिल्लाह, हम अल्लाह पर ईमान लाए हैं, और जब अल्लाह पर ईमान लाए हैं तो हमने सब कुछ अल्लाह के हवाले किया। अब अगर अल्लाह हमारी कुर्बानी चाहता है तो हम अल्लाह की राह में कुर्बान होने के लिए तैयार। वशहद बिअन्ना मुस्लिमून, और ए ईसा अलैहिस्सलाम, आप गवाह हो जाइए कि हम मुसलमान हैं। अब यहाँ मुसलमान से मुराद दो माना हो सकते हैं, एक तो इस्लाम का माना इताअत करना, तो हम मुसलमान हैं मतलब हम मुतीउ फरमा बरदार हैं, हम आपके इताअत गुजार हैं, आपकी फरमा बरदारी में, आपकी इताअत गुजारी में है, एक ये माना। और दूसरा माना हम मुसलमान हैं यानी दीन इस्लाम के मानने वाले। चूँकि हर दीन, यानी बहुत से लोग कहते हैं ना कि दीन इस्लाम 1400 साल का, हमारा दीन तो इतने हज़ार साल का, उतने हज़ार साल का। सबसे पहला दीन दुनिया में इस्लाम है, और इसीलिए अल्लाह ने फरमाया इन्न दीन इंद अल्लाहिल इस्लाम, बेशक अल्लाह के नज़दीक महबूब व पसंदीदा दीन तो सिर्फ़ इस्लाम है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने पैदा ही पहला दीन जो किया ना वो इस्लाम था। पहले इंसान को जिस दीन पर पैदा किया वो इस्लाम था, पहली औरत जिस दीन पर पैदा की गई वो इस्लाम था, फरिश्तों ने जिस दीन को सबसे पहले माना वो दीन इस्लाम था, है ना। और शैतान ने सबसे पहले जिस दीन का इनकार किया वो दीन दीन इस्लाम था, और इस्लाम के सिवा कुछ था ही नहीं इस पूरी कायनात, पूरी यूनिवर्स में दीन इस्लाम के सिवा कुछ नहीं था, है ना, सिर्फ दीन इस्लाम था। हज़रत आदम हव्वा आए, फिर उनकी नस्लें बढ़ती गई, दीन इस्लाम दीन इस्लाम दीन इस्लाम ही रहा, यहाँ तक कि फिर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बाद कुफ्र व शिर्क शुरू हुआ, है ना। तो फिर समझो कि अब कुफ्र व शिर्क आया, अब ये कह सकते हैं कि हमारा सनातन धर्म आया, अब कह सकते हैं हज़रत इदरीस के बाद, है ना, वरना उससे पहले तो इस्लाम ही इस्लाम था। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बाद जो है फिर बुत परस्ती शुरू हुई है। बुत, वैसे बुत परस्ती क्या, पहले तो हज़रत ईसा का, मैंने पहले कई मरतबा बयान किया, हज़रत ईसा का एक मुजस्मा बनाकर सिर्फ ज़ियारत करते थे, और ज़ियारत करने का मकसद था कि बस दिल को ठंडक। हमारे पुराने उलमा जो थे या औलिया थे, पुराने, बहुत पुराने, 500,000 वगैरह साल पहले के, तो ये 500-700 साल पहले के अगर बुजुर्गाने दीन थे ना, वो क्या करते थे कि अब यानी मुहर्रम का मौका आया तो जा तो नहीं सकते, यानी करबला नहीं जा सकते, तो वो यहाँ पर करबला की शक्ल सूरत का एक यानी कि मुजस्मा तैयार करते थे, जो बिल्कुल सेम टू सेम करबला हो, उसे रखते थे, ज़्यारत करते थे, दिल को सुकून मिलता था, और इसके सिवा कुछ भी नहीं, सिर्फ देखना, सिर्फ देखना, है ना। लेकिन आप देखें फिर खुराफात बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए, आज उसके सामने दुआएं भी मांगी जा रही है, उस पर मन्नतें भी चढ़ाई जा रही है, ये सब नाजायज़ और हराम काम है, लेकिन फिर भी लोग कर रहे हैं, है ना, मन्नतें भी चढ़ाई जा रही है। अच्छा, लोगों के काम भी होते हैं, क्यों होते हैं? एक यानी आदमी सवाल कर सकता है कि यार मेरे भाई का ऐसा प्रॉब्लम था, मेरे यानी छोटी बहन का ये प्रॉब्लम था, या कोई आदमी कह सकता है मेरे बच्चे का ये प्रॉब्लम था, तो मैंने मन्नत मानी और वो मन्नत ताज़िए पर चढ़ाई तो बच्चा अच्छा हो गया, ऐसा हो सकता है, ऐसा कह सकता है। तो ये फ़ायदा कैसे हुआ, सवाल यह है कि फ़ायदा कैसे हुआ। पहली बात और पहला जवाब तो ये कि हो सकता है भाई अल्लाह ने वो एक टाइम मुतय्यन किया था कि उसको अच्छा होना है, तो वो अच्छा हो गया,
वो अच्छा हो गया, वो अल्लाह की तरफ से था तो उससे शिफा मिल गई, उसमें इसका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन चलो इसको दूर यानी कि साइड में रखो, तो दूसरी वजह हो सकती है कि शैतान मदद करता है, शैतान मदद करता है। आए है मेरा दोस्त मेरा काम कर रहा है तो मैं इसकी मदद ना करूँ, मेरा दोस्त मेरा काम कर रहा है ना, मैंने इसको मस्जिद से उठाकर मस्जिद से हटाकर मैंने इसको इसके सामने लाकर खड़ा कर दिया तो मैं इसकी हेल्प ना करूं, ये मेरा काम करे तो मुझे तो यानी बढ़ चढ़ कर काम करना चाहिए, तो शैतान मदद कर देता है। और शैतान मदद करता है तो फिर समझ जाओ कि उसका यानी वो अच्छा हो जाता है, शैतान ने हेल्प की मदद की वो अच्छा हो गया तो इसके दिल में और मजबूती आ जाती है, अरे तू क्या बात करता है, मैंने मन्नत चढ़ाई हो गया अच्छा हो गया। हाँ तो शैतान कहता है हाँ ये मेरा काम गुड, ये अच्छा काम हो गया, मैंने अच्छा काम किया कि एक बंदे को गुमराह किया, अब वो कभी भी अगर कुछ भी मामलात हुए वो कभी रब की बारगाह में आकर सजदा और दुआ नहीं करेगा, वो डायरेक्ट मोहर्रम का इंतज़ार करेगा कि मोहर्रम आने दो देखो सारे काम निपट जाने हैं, है ना। तो बहरहाल बुजुर्गान दीन ने अगर बनाया है, वारिस पाक बनाते थे, बड़ा मशहूर यानी ये बात बड़ी मशहूर है कि वारिस पाक बनाते थे, तो वारिस पाक बनाते थे तो तुम्हारी तरह नाचते कूदते थोड़ी थे, वारिस पाक बनाते थे तो वो कोई भारत का झंडा और भारत का नक्शा बनाकर नहीं घूमते थे, है ना, वो कोई नाव और कोई बिल्डिंग और यानी कि ताजमहल जैसी इमारतें बनाकर वो नहीं रखते थे, बल्कि वो यानी कि बिल्कुल करबलाए मौला की शबीह बनाते थे और फिर उसके बाद उसकी ज्यारत करते थे, एक दिल को सुकून मिलता था इमाम हुसैन की याद ताज़ा करने के लिए कि करबला नहीं जा सकते तो कम से कम यहाँ करबला की ज्यारत तो कर ले हम इमाम हुसैन के रोज़े की, तो ये एक नियत होती थी, अच्छी नियत होती थी और इतना ही। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के यानी कि मानने वाले बड़े गमगीन थे, बड़े रो रहे थे ना, तो शैतान आ गया और शैतान ने आकर कहा भाई क्यों रो रहे हो, क्या हाल है तुम लोगों का, सारे पूरी पब्लिक मिल के रो रही है बैठ कर, गमगीन हैं, कामकाज छोड़े हुए हैं, भाई क्या हुआ, क्या ऐसा ऐसा, हम अपने नबी से बड़ी मोहब्बत करते थे, अचानक वो गायब हो गए, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम आसमान पर चले गए, है ना, एक दिन घूमने गए आसमान पर तो वहीं रह गए, वापस आए ही नहीं, क्या आना नहीं अब तो मैं यहीं रहूँगा, तो अल्लाह ने भी इजाज़त दे दी तो अभी वहीं है। तो बहरहाल हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम गायब, अब कहते हैं वो हम यानी कि उनके बगैर उनको देखे नहीं तो चैन नहीं पड़ता, तो उनके गम में हम रो रहे हैं, तो शैतान ने कहा मेरे पास आइडिया है, ज़ोरदार आइडिया मस्त है, कहा क्या, कहा मेरे पास आइडिया ये है कि मैं एक ऐसा मुजस्मा बना दूंगा कि तुमको लगेगा इदरीस अलैहिस्सलाम तुम्हारे सामने बैठे हैं, सेम टू सेम बैठे हुए ऐसा ही लगेगा, कहा सही में, कहा वाकई है नहीं लेकिन कम से कम तुम देख के दिल को तसल्ली तो दे लोगे, कहा बहुत अच्छी बात है बनाओ बनाओ। शैतान ने बना दिया, हूबहू मुजस्मा बनाया, अब उसे रखा गया एक कमरे में, अब लोग सुबह शाम आते, सुबह अपने कामकाज के लिए जाने से पहले आते, आकर बैठ के देखते हैं इदरीस कहाँ चले गए, देखते दिल को ठंडक मिलती, आँखों को ठंडक मिलती, फिर चले गए, थोड़ी देर बैठकर चले गए, ये फिर शाम को जब आ रहे हैं काम काज से तो फिर यहाँ आए ज़्यारत की फिर चले गए, तो ये काम होता रहा होता रहा। जब 200-400 साल गुजर गए यानी कि नस्ल चेंज हुई, जनरेशन चेंज, शैतान उसी जनरेशन में तो नहीं आना था, क्यों, इसलिए कि इनको तो पता ही है कि बना कर दिया था और क्यों बना कर दिया था, लेकिन जब जनरेशन चेंज हुई तो फिर शैतान एक दिन आया, इनका यही काम काज चल रहा है, आते हैं ज़्यारत करते चले जाते हैं, तो शैतान आकर बुढ़ा बिल्कुल बूढ़े की शक्ल में, भौं भी सफ़ेद होकर ऐसी लटक रही है, पलकें भी लटक रही है ना, और बिल्कुल सफ़ेद और बूढ़ा खां खां करता आया, और आने के बाद जो उसने यानी वहाँ इंतज़ार कर रहा है लोगों के आने जाने का, लोग आए जाए, अब सुबह तो सबको देखा, अब शाम को वापस आए तो अब शैतान कहता है यार मैं देख रहा हूँ सुबह से कि तुम लोग आते हो बैठते हो चले जाते हो, ये कोई बात है तो हाँ तो क्या करना है, अरे यार मैं तुम्हारे बाप दादाओं के ज़माने का हूँ, देख रहे हो ना सफ़ेदी देख रहा हूँ, तुम्हारे बाप दादाओं के ज़माने का हूँ, मैंने तुम्हारे बाप दादाओं को देखा है, वो ऐसे खाली बैठ के तुम तो यार बिगड़ गए, तुम बिगड़ गए, हाँ तो क्या करते थे, अरे तुम्हारे बाप दादा आते थे इनके सामने सजदा करते थे, इनकी पूजा करते थे, इनकी इबादत करते थे, क्या बात करते हो, हाँ तो तुम तो बिगड़ गया, तुमने सब छोड़ दिया, तुम बाप दादा के तरीके पर रहे नहीं, करें नहीं यार सिखाओ हमें भी कैसे करना, तो शैतान ने सिखा, अब हाँ अब ये दोस्ती मजबूत होने वाली है, तो उसने तरीका सिखाया और बुत परस्ती शुरू हो गई, तो फिर वहाँ से बुत परस्ती आज तक चली आ रही है। तो बहरहाल ये जो है हते यानी कि ईसा अलैहिस्सलाम के जो मानने वाले थे उन्होंने कहा वशहद बिअन्ना मुस्लिमून, आप गवाह हो जाएं कि हम मुसलमान हैं और हम आपके इताअत करने वालों में से हैं, आप इस बात की गवाही दें। देखिए दुनिया में हम गवाही देते हैं नबी और रसूल की
कि वो हम गवाही देते हैं अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, हम गवाही देते हैं कि बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, ये हम गवाही देते हैं। क़यामत में अम्बिया मुरसलीन जो हैं वो हमारी गवाही देंगे, क़यामत में अम्बिया मुरसलीन हमारी गवाही देंगे कि हाँ ए अल्लाह ये बंदा मोमिन है, हाँ ये ईमान लाया था, ये ईमान लाया, वो हमारी गवाही देंगे। दूसरी बात ये कि दुनिया में इंसान जितने सारे इंसान हैं ना वो अपने नबी रसूल पर तो ईमान लाए और गवाही दी, और तमाम अम्बिया मुरसलीन पर ईमान और उनकी गवाही के जितनों को भी अल्लाह ने भेजा वो सब बरहक थे। लेकिन आखिरत में ये होगा, हम यहाँ गवाही दे रहे हैं, आखिरत में होगा कि हम गवाह बनेंगे, ये सिर्फ उम्मत मुस्तफ़ा के लिए, उम्मत मुस्तफ़ा ये क़यामत में दिगर नबियों पर गवाह होगी, दिगर नबियों पर गवाह है ना, और अल्लाह के रसूल सारी उम्मत मुस्तफ़ा पर गवाह होंगे, सारी उम्मत। व यकुनु रसूलु अलैकुम शहीदा, और ए उम्मत मुस्तफ़ा रसूल तुम सब पर गवाह होंगे, तुम नबियों के लिए गवाह है ना। वो वाक़या भी मैंने बयान किया हुआ है, आप लोगों को पता होगा कि क़यामत में अगली उम्मत इनकार कर गया, अल्लाह हमारे पास तो कोई आया नहीं हमको समझाने के लिए, वरना हम तो ईमान ले ही आते, हम तो ईमान ले आते, लेकिन कोई आया ही नहीं तो हमको कोई समझाया नहीं। तो अल्लाह ताला फरमाएगा अरे मैंने भेजा था, कोई आया नहीं, हालांकि अल्लाह सब जानता है, अल्लाह सब जानता है। ये बेवकूफ़ समझ रहे हैं कि हम अल्लाह तबारक व तआला को है ना पट्टी पढ़ा देंगे, भाई हमारे पास कोई नहीं आया, अबे वो अल्लाह है आलिमुल ग़ैब व शहादा, वो सब कुछ जानता है, तो कहते हैं हमारे पास तो कोई आया नहीं, अगर कोई आया होता तो हम तो ईमान ले आते। कहा नहीं आया कोई, मैंने भेजा था कोई आया नहीं, कहा ना कोई नहीं आया। कहा अच्छा रुको, अब वो उस उम्मत के नबी को बुलाया जाएगा, भाई आ जाओ। तो हर उम्मत के नबियों को बुलाकर पूछा जाएगा, ये लोग तो कह रहे हैं तुम गए नहीं, तुमने तबलीग नहीं की इनके दरमियान, हालांकि अल्लाह जानता है, लेकिन फिर भी पूछेगा है नबियों क्या तुमने तबलीग नहीं की इनके दरमियान। क्या की मौला की, क्या ये तो इनकार कर रहे हैं कि नहीं हमारे पास तो कोई आया नहीं। तो कहा है मौला हम तो गए थे, हमने तबलीग की, माने नहीं, ईमान नहीं लाए ये लोग है ना। अल्लाह फरमा गया है तुम्हारे पास कोई गवाह, इनसे गवाह नहीं मांगा जा रहा, क्यों, इसलिए कि ये तो इनकार करते, जो इनकार करें ना उससे गवाह नहीं मांगा जाता, जो दावा करें ना उससे गवाह मांगा जाता है। अलबैनतु अलल मुद्दई है ना, वल वल यमीनो अलामन अनकरा, यह हदीस रसूल है कि जो दावा करे उस पर गवाह पेश करना है, दलील और सबूत पेश करना उस पर है जो दावा करे, और जो इनकार करे उस पर कसम है वो कसम खाएगा। ये कसम कब आती है, जब पहले वो गवाह पेश करने वाला गवाह पेश ना कर सका मेरे पास कोई गवाह नहीं, तो फिर जाकर इससे कहा जाएगा भाई तू कसम खा, और अगर वो कसम खा लेगा तो ये झूठा साबित हो जाएगा, अगर कसम नहीं खाएगा तो वो खुद झूठा साबित होगा। बहरहाल तो अब ये कि अम्बिया इकराम से पूछा जाए है तुम्हारे पास कोई गवाह कि तुमने तबलीग का काम किया, कहा है गवाह है, कौन है गवाह, कहा उम्मत मुस्तफ़ा हमारी गवाह है, उम्मत मुस्तफ़ा को अल्लाह ताला बुलाएगा, उम्मत मुस्तफ़ा आ जाओ। हाँ ये नबियों का इनका कहना है कि ये आए नहीं तबलीग की नहीं, इनका कहना है कि गए थे तबलीग की, तुम बताओ, और इन्होंने तुम्हें गवाही के लिए पेश किया है, तुम बताओ इन्होंने तबलीग की थी। सारी उम्मत मुस्तफ़ा के हाँ यार हाँ हाँ है मौला इन्होंने तबलीग की थी, ये सच्चे हैं, ये झूठे हैं, ये झूठे हैं, इन्होंने तबलीग की थी, ये गए थे। तो अब ये अंदर से उछल रहा है, अच्छा हमारे खिलाफ़ गवाही दे रहा, अभी बताते हैं। ये कहेंगे अल्लाह इनकी गवाही कबूल नहीं की जाएगी। कहा क्यों नहीं की जाएगी कबूल, या अल्लाह ये तो हमारे बाद आए थे, ये तो लास्ट वाले लोग हैं, ये तो हमारे ज़माने में थे नहीं, इन्होंने हमको देखा नहीं, ये कैसे गवाही देते बगैर देखे, ये बगैर देखे कैसे गवाही। तो अल्लाह भी फरमाएगा हाँ है उम्मत मुस्तफ़ा तुम तो लास्ट वाले थे, तुम कैसे गवाही दे रहे हो, तुमने तो देखा नहीं, तुम्हारी गवाही कैसे, ऐसे ही दे दी गवाही। तो उम्मत मुस्तफ़ा कर गया अल्लाह हमने देखा तो नहीं, हमने नहीं देखा, लेकिन हमारे रसूल ने हमें बताया था, हमारे रसूल ने हमें बताया था कि इन अम्बिया इकराम ने अपना फरीज़ा जो है अदा किया था, तो हम इस बात की गवाही देते हैं कि अच्छा तुम्हारे रसूल ने बताया था, बुलाओ तुम्हारे रसूल को। अब रसूलुल्लाह की एंट्री होगी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे, तो अल्लाह फरमाएगा ऐ महबूब ये जो है इनकार कर रहे हैं कि इनके पास कोई आया नहीं, ये इनका दावा नबियों का दावा है कि ये आए थे, इन्होंने गवाह के तौर पर आपकी उम्मत को पेश किया, आपकी उम्मत ने गवाही दी, लेकिन आपकी उम्मत की गवाही कबूल कैसे हो जबकि इन्होंने देखा नहीं है। तो और इन्होंने यानी कि आपकी उम्मत ने कहा कि आपने इनको बताया, क्या सही बात है, तो रसूलुल्लाह फरमाएंगे हाँ मैंने बताया था, और वाकई इन रसूलों ने है ना मेरी उम्मत की गवाही सच्ची, और इन रसूलों ने तबलीग का काम किया था, वो गए थे, ये झूठे हैं। अब ये जो है ना अब मैं क्या कहता हूँ, अब मैं क्या कह रहा हूँ, तो अब भी तो इनको कहना चाहिए ना कि अल्लाह ये भी तो आखिरी रसूल हैं, अगर ये आखिरी उम्मत है तो ये भी तो आखिरी रसूल हैं, इनकी गवाही इन्होंने भी नहीं देखा तो इनकी गवाही कैसे कबूल, ये होना चाहिए था सवाल, लेकिन ये सवाल नहीं आएगा,
ये सवाल नहीं होगा, ये उम्मत भी, ये जो है ना, ये लोग भी नहीं कहेंगे कि अल्लाह इनकी गवाही कबूल नहीं। क्यों? इसलिए कि हर कोई जानता है कि ये वो महबूब हैं कि जिनकी हर बात अल्लाह की बारगाह में कबूल है। और नहीं देखा का सवाल नहीं, इसलिए कि अभी हमको लगता है कि नहीं देखा, अभी लोगों को लग रहा है कि नहीं देखा। जब क़यामत में जाएंगे ना तो पता चलेगा कि अल्लाह ने सब दिखा दिया था, अल्लाह ने सब दिखा दिया था और वो देखकर उन्होंने गवाही दी है। तो क़यामत में चूंकि खुल जाएगा कि ये तो सब देखे हुए हैं, इसलिए वहाँ कोई इनकार नहीं कर पाएगा। तो बहरहाल ये जो है अल्लाह तबारक व तआला, इन्होंने कहा कि ए अल्लाह, ए ईसा हमारे लिए गवाह हो जाए कि हमने इस्लाम कबूल किया, हम मुतीउ फरमा बरदार है। रब्बना आमन्ना बिमा अनसलता व तबाइन वसूला फ़क्तुब नमा शाहिदीन। अब जो है ना ये यहाँ से इन्होंने सबसे पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से इकरार किया कि हम आपकी मदद करेंगे और आप गवाह रहें कि हम आप पर ईमान लाए हैं और आपकी मदद के लिए रेडी और तैयार हैं, आप गवाह हो जाएं। फिर उसके बाद अर्ज़ कर रहे हैं ए हमारे रब, अब दुआ कर रहे हैं, अब दुआ कर रहे हैं, रब्बना आमन्ना, ए हमारे रब हम तो ईमान लाए तुझ पर, हम तो तुझ पर ईमान लाए हैं। बिमा अनज़लता, हम ईमान लाए उन चीज़ों पर जो तूने नाजिल किया, इंजील नाजिल की हमारा उस पर भी ईमान है, उससे पहले तौरात आई थी हमारा उस पर भी ईमान, उससे पहले जितनी किताबें और सहीफे ज़बूर वगैरह जो भी आया हमारा सब पर ईमान है। तो अल्लाह जो कुछ तूने नाजिल किया हम पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए, हम उस पर ईमान लाए। वत्तबअना रसूल, और हमने तेरे रसूल की पैरवी भी की, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की हमने पैरवी और इताअत भी की है, है ना। तो फ़क्तुबना मअ शाहिदीन, तो अल्लाह अब ये दुआ है, यहाँ पहले थोड़ा सा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अरीज़ा पेश किया है और कहा कि अल्लाह हमने यानी कि हम ईमान लाए, जो कुछ तूने नाजिल किया उस पर भी, तेरे रसूल की पैरवी भी की। तो अल्लाह अब इतना इनाम, इतना सा देना, हम दुनिया, हम तेरी, तेरे महबूब की, तेरे बंदे और तेरे रसूल हज़रत ईसा की मदद करने वाले, अल्लाह हमें दुनिया की कोई नेमत नहीं चाहिए, हमें दुनिया की कोई उजरत नहीं चाहिए, कोई अजर नहीं चाहिए। और इन्हें ये इसलिए आखिरत की दुआ कर रहे हैं कि इनको यकीन हो गया था कि हमारा भी खात्मा होने वाला है, हम थोड़े से 12 लोग हैं तो हमारा क्या चलेगा, है ना, यहूदी हमें भी कत्ल कर देंगे, मौत करीब है। तो आखिरत की दुआ मांग ली, तो क्या अल्लाह हमें फ़क्तुबना मा शाहिदीन, अल्लाह तो हमें हक की गवाही देने वालों के साथ लिख दे, हमारा नाम भी उन लोगों में लिख दे जो हक की गवाही देते हैं, हम भी हक की गवाही देते हैं, हमारा नाम उनके साथ लिख दे। या ये कि शाहिदीन का मतलब, शाहिद का मतलब अगर महबूब हो तो फिर शाहिदीन का मतलब क्या, अल्लाह तो हमें शाहिदीन में यानी कि तेरे महबूब बंदों में शामिल फरमा ले, तो हमें तो अपने महबूब बंदों में शामिल फरमा ले। तो अगर वहाँ महबूब बंदों में शामिल हो गए तो जहाँ महबूब बंदे जन्नत के आला दर्जों में होंगे हम भी मिल जाएं, हम भी वहाँ पहुँच जाएंगे। तो ये इन्होंने रब की बारगाह में दुआ की। अब आगे जो वाक़िया है, वह मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, आयत नंबर 54 है, अभी 53 हुई है, 54 यहाँ से इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते हमारी तफसीर होगी कि अभी पूरा यानी तफसीली वाक़िया आने वाला है हज़रत ईसा के आसमान पर जाने का और उनके साथ क्या हालात हुए, इंशाल्लाह वो आइंदा संडे को बयान होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।